नमस्कार ओडिशा रोग पाई योग कार्यक्रम को मु अशोक आपण को स्वागत जनाऊँगी। आज आम सहित अच्छा किरण कसरत भी करेंगे। पूर्व एपिसोड गुड़िक आम आपको वर्कआउट और वार्मअप गुड़िक भी कर देखु ता सहित भी आप सब आसन गुड़िक जोटा आज आम करके देखू से आसन गुड़िक करूँ ता व्यतीत आप मेडिसिन भी नियंतु ठंडार काशर सर्दीर मेडिसिन भी नेबे और यू योगाभ्यास सब करेंगे निश्चित पक्षे आपको उपशम मिले और आप अति शीघ्र भल हो से आसन गुड़िक भितर आज आम प्रथम आसनटी करवा अत्यधिक सहज आसनटीए नीरकुंजासन। धीरे धीरे किरण एवं आमर जोटा कि आमर पद्मासन बा सुखासन निवृत्त होगा। एवं आम करवा नीरकुंजासन। धीरे धीरे एवं आमर दुई हाथर पापुली को रखा भूमि उपरे एवं कहूणी भी रही भूमि उपरे एवं छाती की रखा भूमि उपरे। एवं आम करवा नीरकुंजासन। आमर आंठू को रखा भूमि उपरे पादर आंगुठी को रखा भूमि उपरे बुटक पूरा ऊपर को उठिब टोटाल छाती चाप पड़ो आमर भूमि उपरे एवं धीरे धीरे किछ समय रहिला पर आमर हाथ दुटा को ऊपर को उठेबा कहूणी को रखा भूमि उपरे एवं आगु को दृष्टि निक्षेप करवा एवं नमस्कार मुद्रा रही टोटाल आमर छाती रे यदि किछि कफ जमी थाए ता ऊपर चाप पड़ी थाए संपूर्ण हृत्पिंड को चाप पकई थाए एवं हृत्पिंड को तो मालिश करि थाए एवं यह व्यतीत बद्धहस्त नीरकुंजासन। धीरे धीरे एवं आम दर्शक बंधु दुई हाथ को पछपट को नहीं जावा एवं बद्ध अवस्था रखा ऊपर को उठेक रखा आमर छाती संपूर्ण रहा भूमि उपरे ओठ चिन रहा भूमि उपरे आंठू रहा भूमि उपरे पादर आंगुठी गुड़िक रहा भूमि उपरे। किरण तुम्हें आसन टी कर प्रथम कर नीरकुंजासन एवं बद्ध हस्त नीरकुंजासन। दर्शक बंधु जदि आपण मैंने सब आसन गुड़िक करेंगे निश्चित पक्षे आम आमर शरीर में उत्ताप सृष्टि करा छाती उपर संपूर्ण चाप पकई पार एवं आमर कहवा गले आमर श्वास रोगरू आमको मुक्ति मिलवा एवं आसन टी करने फल टोटाल आमर फुसफुस कसरत होता है मालिश होता है फुसफुस कोष गुड़िक संपूर्ण चाप पड़ी था एवं आसन जदि आपण मैंने करुँच हस्त जुगल उपर तो संपूर्ण चाप पड़ी था एवं शरीर में शक्ति सामर्थ्य जागी था सहित आमर ठंडा काश सर्दी आमको उपशम मिलता है देह को टिके सतेज लगी था एवं वार्मअप करने फल भी आपण मैंने ये सब ठंडा काश सर्दी मुक्ति पाइपर ता व्यतीत आप मेडिसिन भी नियंतु किंतु यदि आपण मैंने नीरकुंजासन एवं बद्धहस्त नीरकुंजासन आसन टी करेंगे तो निश्चित पक्षे आम आमर छाती उपर संपूर्ण चाप पकई पार फुसफुस को अत्यधिक मात्रा सक्रिय रखिपर फुसफुस कोष गुड़िक सक्रिय रखिपर एवं अत्यधिक आमर पेटरे जोटा कि मांस चर्बी जमेवा को देवानी एवं आमर कह गले आमर संपूर्ण आमर पेटर आभ्यंतरण अंश को आम सक्रिय रखिपर बलवत्त रखिपर। एवं आम करवा एक पाद नीरकुंजासन। धीरे धीरे किरण एवं आम आउ थे पुनर्बार आमर पद्मासन बा सुखासन निवृत्त होगा। एवं आम करवा एक पाद नीरकुंजासन प्रथम कले नीरकुंजासन तापर कले बद्धहस्त नीरकुंजासन एवं आम करवा एक पाद नीरकुंजासन। ठीक से भाई आमर दुई हाथ को रखिदेवा आमर कांधर दुई साइड्रे चीन को रखा भूमि उपरे एवं धीरे धीरे एवं आम कौन करवा आमर एक पाद नीरकुंजासन करने पूर्व धीरे धीरे एवं आमर एवं तापर बाम गोड़ को ठीक सीधा से रखा टोटाल आमर पेट उपर तो संपूर्ण चाप पड़ा व्यतीत आमर फुसफुस और आम हृत्पिंड उपर संपूर्ण चाप पड़ी थाए एवं तापर धीरे धीरे आमर जो बाम गोड़ को तले रखीचे ताको आम भांगिकी पूरा बेंड करके ऊपर को उठेबा एक पाद नीरकुंजासन एवं पोजिशन टी चेंज करवा। किरण तुम्हें आरपटे ठीक हाथर पंछा और कहूणी तो रही भूमि उपरे चीन को भी रखा भूमि उपरे दृष्टि शक्ति को आम आगू को बजाय रखा आखि बंद भी कर आखि की खोला भी रखिपर एक पाद नीरकुंजासन बाम गोड़े कले डाहाण गोड़े कले तापर आम करवा बद्ध हस्त एक पाद नीरकुंजासन। धीरे धीरे हाथ टी काढ़ीदेवा आमर कांध पाखर एवं धीरे धीरे आमर दुई हाथ को रखिदेवा पछपट को बद्ध हस्त एक पाद नीरकुंजासन। यही अवस्था करवा किसी समय भली होल्ड करके रखा एवं धीरे धीरे पोजिशन टी चेंज करवा। एवं आम डाहाण गोड़ को ऊपर को उठेबा एवं बाम गोड़ को बेंड करके ऊपर को उठेबा शरीर इनबालांस होता है बालांस को आनिबा बद्ध हस्त एक पाद नीरकुंजासन। मनर अंधत्व को दूर करें असंतुलित शरीर को संतुलित करें ये किसी समय आम होल्ड करके रखा तापर धीरे धीरे पूर्व स्थिति की फेरी आसवा। किरण तुम्हें ठीक यही प्रथम कर एक पाद नीरकुंजासन तापर बद्धहस्त नीरकुंजासन। दर्शक बंधु बद्धहस्त नीरकुंजासन टी तो मुझे संपूर्ण भाव में करके देखली एवं किरण आपको करके देखेबे एक पाद नीरकुंजासन।
गला ग्रंथि उपर संपूर्ण चाप पड़ा व्यतीत आमर प्रधान ग्रंथि को संपूर्ण नित्यपूर्वक जदि आपण आसन करुँच हस्ता पादे नाड़ी गुड़िक सक्रिय होता है जिते आप गोटे गोड़ को बेंड करेंगे गोटे गोड़ को एवं आमर कह गले बुटक को नितंब को संपूर्ण भाव में शक्तिशाली रखी थाए और पेटर आभ्यंतर अंश कोषगुड़ी को सक्रिय कर आम स्नायुतंत्र और पाचन तंत्र को संपूर्ण भाव में बलवत्तर रखी थाए बाह्य अंश और आभ्यंतर अंश संपूर्ण चाप पड़ा फल मनीष को निरोग रखी थाए छाती को तो संपूर्ण कसरत कराई थाए हृत्पिंड को मालिश करी थाए और यह व्यतीत आमर हाथ और गोड़े में शक्ति संचार होता है और काश कफ निश्चित पक्षे आम कहूँ आपणकर निश्चित शरीर जोटा कि ठीक रही आप सुख जीवन यापन करेंगे। एवं आम तृतीय आसन टी करवा यह से नीरकुंजासन जोटा कि एक भैरिएसन एवं आम करवा विपरीत नमस्कार एक पाद नीरकुंजासन धीरे धीरे किरण एवं आमर पद्मासन बा सुखासन निवृत्त होगा एवं धीरे धीरे आम ठीक से भाई एवं आमर पेट माड़ी हो तो शोई पड़ा कि पेट को जस्ट आम रखा ऊपर को उठे नितंब को ऊपर को उठे रखा पूरा छाती रही भूमि उपर एवं करवा विपरीत नमस्कार एक पाद नीरकुंजासन धीरे धीरे दुई हाथ को विपरीत आड़ को नहीं नमस्कार करवा दुई हाथ को जोड़ीदेवा पिठी पछपटे जोड़ीदेवा और धीरे धीरे करवा विपरीत नमस्कार नीरकुंजासन ये आम किसी समय होल्ड करके रखा श्वास प्रश्वास गति को जारी रखा धई काश ब्रोंकाइटिस आमको मुक्ति मिलता है बिगड़ी जाए हृदरोग थाए से धीरे स्थिर भाव में आसन टी करेंगे एवं आम किरण पोजिशन को चेंज करवा धीरे धीरे जो तुम बाम आंठू को रखीचे भूमि उपर बाम आंठू को बेंड करवा एवं धीरे धीरे ये अवस्था रहा डाण गोड़ को तो ऊपर को उठे बाम आंठू को बेंड कले स्ट्रेच कले ठीक ये भाव में आम कर विराम नवा और किसी समय आम रेस्ट नवा किरण एवं आम जेस्टिकासन रेस्ट नवा ये टाइप जेस्टिकासन रेस्ट नवा धीरे धीरे दुई हाथ को जोड़ीदेवा और आम मस्तिष्क को आम रखा फोरहेड को रखा भूमि उपर अद्वासन आमर बाम हाथ को रखा भूमि उपर एवं एबे आमर डाहाण गोड़ को भांगा एवं बाम गोड़ को सीधा रखा भूमि उपर एवं धीरे धीरे बुटक को टिके ऊपर को उठेबा आंठू रहिबा भूमि उपर एवं धीरे धीरे डाहाण हाथ साहाय्य डाहाण गोड़ को धरी रखा आग को दृष्टि निक्षेप करवा अर्ध धनुरासन एक पाद नीरकुंजासन तापर किरण में भैरिएसन को चेंज करवा हाथ को लेकिन बाम पट अंटा पाखे रखा एवं धीरे धीरे आमर डाहाण हाथ साहाय्य डाहाण गोड़ को ऊपर को उठेबा अर्ध धनुरासन एक पाद नीरकुंजासन तापर किरण धीरे धीरे पोजिशन को चेंज करवा आरपट साइड में बाम हाथ साहाय्य डाहाण बाम पाद को टाणीमा और आग दृष्टि निक्षेप करवा शरीर जो इनबालांस होता है बालांस करवा एवं धीरे धीरे आम पूर्व स्थिति की फेरी आसवा एवं आम धीरे धीरे किरण बाम हाथ साहाय्य उठी बसी पड़ा आज एतिकी